So good morning, Meta. Yesterday we did 4 questions. Now we have to do question number 5. क्वेश्चन नंबर 5 में मैंने आपको गिवन टू प्रूव लिखवा दिया था. हेलो इन अ पैरेललोग्राम ए बी सी डी ई एंड एफ are the midpoints of AB and CD respectively. Show that the diagonal AF and EC trisects the diagonal BD. So yesterday I made you write that ABCD is a parallelogram, E is the midpoint of AB. And FC is the midpoint of CD, right? To prove that these two lines trisect this. This is Q and this is B. So trisect मतलब ये जो पूरी diagonal BD है ये तीन equal हिस्से में divide है. Means we have to prove DP is equal to PQ is equal to Q. ये बात समझ में आ गई? Now how to prove this? This full is a parallelogram. हम क्या प्रूफ करेंगे? सबसे पहले हम ये प्रूफ करेंगे कि ये A E C F is also a parallelogram. ये पूरी लाइन इसके इक्वल है. इसका मतलब हाँ, पूरी लाइन इसके इक्वल और पैरेलल भी. Because opposite sides of parallelogram are parallel as well as equal. तो A E is half of A B. CF is half of CD. So, iska matlab AE is equal to CF and AE is also parallel to CF. If one pair of opposite sides of a quadrilateral is parallel and equal, then it is a parallel. ठीक है? उसके बाद बेटा आप ये triangle लोगे. जैसे आपने इसको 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 equal करना ना, तो पहले वो triangle लोगे जिसमें आपके ये वाले दो parts आ जाएं. BQ and QP. तो ये कौन सा triangle हुआ ये? AP is the midpoint of AB. It is given. And EQ is parallel to AP because this is a parallel. अगर ये पूरी line के parallel है, तो line का part भी सामने वाली line के parallel ही होगा. Yes or no? बनता है ये. ठीक है? E is midpoint of AB. EQ is parallel to AP, therefore Q is midpoint of PB. अगर Q midpoint है PB का, इसका मतलब PQ is equal to QB, right? ये एक triangle है, उसमें ये midpoint है, और ये line इसके parallel. Therefore, by converse of midpoint theorem, अगर एक side triangle की side से एक line draw करते हैं, जो third side के parallel है, तो वो सामने वाली side को bisect करता है. Q is midpoint. ये दोनों equal आ गए. अब आप ये ट्राइंगल लोगे जिसमें PQ अगेन आए और ये वाला पार्ट आए, क्योंकि ये तो मिड पॉइंट है ही है, वो लिया है बेटे, वो ले चुकी हूँ. कितनी बार समझाऊं एक ही बात, इतना नहीं होता. ई मिड पॉइंट है, 10 बार बोला है, पता नहीं कोने में बैठे हो, दिख रहा है तुम्हें क्या नहीं. अब ये ट्राइंगल BQC F इज मिड पॉइंट, P मिड पॉइंट तो नहीं लिखा, F इज मिड पॉइंट,
FP is parallel to CQ, therefore P is midpoint of DQ. If P is midpoint of DQ, that implies PQ is equal to PQ is equal to QB, PQ is equal to DP. Therefore, all the three parts are equal to each other. Hence, proved. Is it clear? Means now, first of all, we have to prove this middle one parallelogram. Then we have to apply converse of midpoint theorem in both the triangles. Is it clear? अब लिखो प्रूफ ए बी सी डी ए बी सी डी इज अ पैरेललोग्राम ए बी इज पैरेलल टू सी डी एंड ए बी इज इक्वल टू सी डी हाफ ऑफ ए बी is equal to ऐसे कर लो हाफ ऑफ ए बी इज पैरेलल टू हाफ ऑफ सी डी एंड हाफ ऑफ ए बी इज ऑल्सो इक्वल टू हाफ ऑफ सी डी सबका हाफ कर दिया हाफ ऑफ ए बी इज ए एंड हाफ ऑफ सी डी इज सी एफ हमने ये लेना है ठीक है तो आप लिखोगे AE is parallel to CF and AE is equal to CF. यहां mention करना पड़ेगा because E and F are midpoints of AB and CD. This implies AE CF is a parallelogram यहां पर लिखोगे if one pair of opposite sides are parallel and equal then it forms a क्या हुआ बोलो Who is this? Who is making some noise? ये क्या नाम है इसका जसकीरत खुद ही पता चल जाता है कि आवाज आ रही है मैं ना करूं Now, in triangle APB E is midpoint of AB and EQ is parallel to AP. Therefore, by converse of midpoint theorem, Q is midpoint of PP. Q is midpoint of BP. हाँ जी हाँ जी मैम जैसे ये क्वेश्चन था ये तो आपने समझाया आपको समझ आ गया मैम बट अगर कुछ एक्स्ट्रा में से कुछ आ गया तो कॉम्प्लेक्स सा क्वेश्चन फिर हम कैसे करेंगे जो ऐसा कुछ नहीं आना नहीं है जो आपको थ्योरम्स करवाई हैं, जो आपको कॉन्ग्रुएंसी के रूल्स करवाए हैं वो अप्लाई करके वो क्वेश्चन सॉल्व होगा कुछ तो गिवन होगा ना ठीक है उस गिवन को यूज करके यो जब या जो वो कोऑर्डिनेटरल होगा रेक्टेंगल स्क्वायर सारी प्रॉपर्टीज यूज करके क्वेश्चन सॉल्व होगा और कैसे मान लो कोई एक्स्ट्रा क्वेश्चन आ जाता है ठीक है तो उसमें आप देखोगे क्या कॉन्ग्रुएंसी का कोई रूल लगता है ट्राई करना पड़ेगा ऐसे नहीं कॉन्ग्रुएंसी के रूल लग सकते हैं क्वाड्रिलेटरल डिफरेंट टाइप ऑफ की उसकी प्रॉपर्टीज लग सकती है मिड पॉइंट लग सकता है उसका कन्वर्स लग सकता है तो अगर बुक वाले क्वेश्चंस की प्रैक्टिस है तो एक्स्ट्रा भी कर पाता है बच्चा ऐसे कोई बहुत कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन थोड़ी दे देंगे कि जैसे इसमें से कितने क्वेश्चन है जो हमें करवाने पड़ते हैं तब जाके आप लोग कर पाते हो है कि नहीं
तो ऐसे कोई बहुत मुश्किल क्वेश्चन नहीं आता होता, टीचर भी देख के ही पेपर सेट करता है। ऐसे की थोड़ी कि हम पेपर सेट कर दे हमारे बच्चे कर ही ना पाए, मिलता जुलता कोई क्वेश्चन डाल देते हैं टू चेक द इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स। समझ आ गई? दिस इंप्लाइज पी क्यू इज इक्वल टू क्यू पी, इसको जल्दी से दो नंबर वन, बेटा तीन चार ही रह गए दे देती हूँ। इन ट्राइंगल डी क्यू सी एफ इज मिड पॉइंट ऑफ डी सी एंड एफ पी इज पैरेलल टू सी क्यू, देयरफॉर अगेन बाय कन्वर्स ऑफ वो ऑफलाइन आती है, ऑनलाइन क्या कर रही थी? बोल देती फिर हाथ हैंड रेस करके। धीरेन कहीं नहीं गया, वो क्लास पर आता डेली। समझ रहा होगा फिर। फ्रॉम वन, चुप कर जाओ, फ्रॉम वन एंड टू डी पी इज इक्वल टू पी क्यू इज इक्वल टू डी पी इज इक्वल टू पी क्यू इज इक्वल टू बी क्यू एज पर। दोबारा लिख ले, लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, लिखवा देती हूँ। वैसे अगर हमने यहाँ टू प्रूफ में ये लिख दिया ना आपने, तो आप यहीं पे छोड़ते हो तो मार्क्स नहीं कुछ काट सकते हम, क्योंकि इसका मतलब भी जो उन्होंने लिखा उसका मतलब यही है, वो आपने प्रूफ कर दिया। हम मतलब मार्क्स विल नॉट बी डिडक्टेड। आगे आप सेम टू सेम लाइन लिखना चाहते हो तो आप लिख सकते हो, दिस इंप्लाइज एसी एंड ईसी ट्रायसेक्ट्स द डायगोनल बीड। लिख देती हूँ मैं, लिख लो। This implies AF and EC trisects BD. Done? Yeah. अगला क्वेश्चन देखो, शो दैट द लाइन सेगमेंट ज्वाइनिंग द मिड पॉइंट ऑफ ऑपोजिट साइड्स ऑफ द क्वाड्रिलेटरल बाइसेक्ट ईच अदर। इसका मतलब क्या है, हमने क्या प्रूव करना है? बोर्ड पे देखिए प्लीज एवरीवन, this portion shall I run? This question which we are going to discuss, you have to do yourself. इधर देखो, समझ लो। Line segment joining the midpoint of opposite sides of quadrilateral. आपने कोई भी quadrilateral ले लेना general. Line segment joining the midpoints. ये जैसे हमारा question number one है। ये सारे midpoints हैं और midpoints को join करता हुआ जो शो दैट लाइन सेगमेंट ज्वाइन, हाँ कौन बोल रहा है? नहीं नहीं रुक जा। शो दैट लाइन सेगमेंट ज्वाइनिंग द मिड पॉइंट ऑफ ऑपोजिट साइड्स ऑफ क्वाड्रिलेटरल बाइसेक्ट ईच अदर। एक मिनट मैम, बनाना तो पड़ेगा इसलिए मैंने बना दिया। ये क्वाड्रिलेटरल है, ये मिड पॉइंट्स हैं। हमने ये बता प्रूव करना है दैट द डायगोनल बाइसेक्ट ईच अदर। डायगोनल बाइसेक्ट ईच अदर मतलब OS is equal to OQ and OR is equal to OP. ये कैसे प्रूव करेंगे? आप बेटा कंस्ट्रक्शन करोगे, मैं लिखवा भी देती हूँ। ज्वाइन दिस, ज्वाइन कर दोगे, उसके बाद सेम प्रूफ है फर्स्ट क्वेश्चन वाला। इट एंड ज्वाइन AC also. ठीक है, आप प्रूव कर दोगे बाय क्वेश्चन नंबर वन दैट दिस इज अ parallelogram
यस सो आफ्टर दैट यू विल राइट नाउ यू कैन सी कि ये जो हमारा बड़े वाला कोऑर्डिनेटर था ये उसका डायगोनल था एंड दीज आर द डायगोनल्स ऑफ दिस इंटरनल पैरेललोग्राम आल्सो आफ्टर प्रूविंग दिस PQRS अ पैरेललोग्राम यू विल राइट We know diagonals of parallelogram bisect each other. Therefore, SQ and PR bisect each other. Simple. ठीक है? Means इसको ये चीज लिखने के लिए आपको पहले उसको parallelogram prove करना पड़ेगा. Given लिखो. Depend करता question पे. करना ही पड़ रहा है. बट ऐसे नहीं जहां रिक्वायर्ड नहीं है वहां तुम कर दो तो उसके नंबर मिलेंगे ऐसा नहीं है राइट डाउन एबीसीडी इज अ कोऑर्डिनेटरल एबीसीडी गिवन हां जी गिवन एबीसीडी इज अ कोऑर्डिनेटरल देखो अब इसमें आप गिवन कोई फिगर नहीं गिवन कोई अल्फाबेट्स नहीं गिवन तो आप अपनी मर्जी से फिगर बना रहे हो आप अपनी मर्जी से एबीसीडी ले रहे हो जब हमने अपनी मर्जी से फिगर बनाई अपनी मर्जी से एबीसीडी लिए तो उसके अकॉर्डिंग हम अपना गिवन लिख रहे हैं ठीक है अब लिखो पी कॉमा क्यू जल्दी जल्दी लिखो बेटा पी कॉमा क्यू कॉमा आर कॉमा एस आर द मिड पॉइंट्स ऑफ P, Q, R, S are the midpoints of AB, BC, CD, DA. ठीक है अब लिखो टू प्रूव SQ bisects PR. What we have to prove? SQ bisects PR. Key coordinator के जो mid point है opposite sides वाले उनको अगर हम join करें वो जो bisect करते हैं. अब लिखो construction. Construction join PQ. QR, RS, SP, and AC. बेटा बोलो नहीं प्लीज साहिल बोलो नहीं ये कंस्ट्रक्शन करनी है उसके बाद जो प्रूफ है सेम एज क्वेश्चन वन Then at the last you will write यहाँ पर आपका आ जाएगा लास्ट में जगह छोड़ोगे लेकिन मुझे जब चेकिंग के लिए देनी है आप मैंने कल पता नहीं परसों किसी ने कॉपी ऐसे बेटा आपने आधे आधे पेज ऐसे चेकिंग के लिए दे मैं नंबर काटे हैं फिर उसके इफ यू पीपल आर गिविंग मी द नोटबुक्स अन इनकम्प्लीट देन डोंट थिंक कि हाँ चेक होगी और हमारे नंबर लग गए जिसकी प्रॉपर कम्प्लीट है उसके फुल मार्क्स हैं जिसकी तो फिर करना है मैंने दे तो दी है मेरे पास कौन सी कॉपीज है कल वाला तो बेटा मैं देख ही लूंगी ना वो तो मुझे समझ आती है व्हेन आई एम चेकिंग कि ये आज का काम है तो आज के आज नहीं किया उतना तो आई एम एबल टू सी हाँ जिसका पुराना काम है ऐसे ही टू प्रूव नहीं लिखा फिर उसके नंबर कट रहे हैं मैं पहले ही बता दूं ऐसे नहीं कि तुम्हें ऐसे फ्री में नंबर मिलेंगे ओके ओके बेटा आगे देखो यहां तक लिखोगे ये क्यों आप आगे लिखोगे वी नो डायगोनल्स ऑफ पैरेललोग्राम We know diagonals of parallelogram bisect each other. Therefore, SQ bisects PR. Therefore, SQ bisects PR.
नहीं कैसे? हाँ नहीं नहीं पूरा लिखना है बेटा, पूरा प्रूफ लिखना है, इसमें कंस्ट्रक्शन थी इसलिए मैंने तुम्हारे लिखवा दिया। नाउ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन नंबर 7। फिगर इज नॉट देयर, वी हैव टू मेक द फिगर आवरसेल्फ। देखो इधर बोर्ड पे, एबीसी इज द ट्रायंगल राइट एंगल एट सी। राइट एंगल डेट सी, ए बी हम कहीं मर्जी ले लें, ए बी। साहिल बेटा आप बोलते हो ना, चाहे पढ़ाई की बात ही बोलते हो लेकिन बोलते तो हो। अलाइन थ्रू द मिड पॉइंट एम ऑफ हाइपोटेन्यूज ए बी। बोर्ड पे देखो प्लीज, दिस ए बी इज द हाइपोटेन्यूज, ये 90। यहां मिड पॉइंट है विच इज गिवन, इट इज एज एम। A line through M parallel to BC. एक मिड पॉइंट, ये M मिड पॉइंट है, यहां से एक लाइन ड्रॉ हो रही है parallel to BC, intersect AC at B. बन गई फिगर। We have to first of all show that D is midpoint of AC. This is very easy. Pranshi कैसे करेंगे, कुछ आइडिया? How we can prove that D is midpoint of AC? कन्वर्स ऑफ मिड पॉइंट थ्योरम। लास्ट बॉय हरनूर, हेलो उधर चले जाओ, उधर चले जाओ। हाँ जी मैंने पहले वैसे आपको उधर ही बैठने को बोला था। एम इज मिड पॉइंट, एम डी इज पैरेलल टू बी सी, देयरफॉर डी इज मिड पॉइंट ऑफ ए सी बाय कन्वर्स ऑफ मिड पॉइंट थ्योरम, फर्स्ट पार्ट प्रूफ। सेकंड बेटा हमने प्रूव करना है कि ये जो है ये परपेंडिकुलर भी है। अब ये दोनों लाइंस पैरेलल हैं, कैन बी राइट एंगल वन इज इक्वल टू एंगल, इसको ले लो टू, इसको ले लो थ्री, या ना भी लो थ्री, सी भी लिख सकते हो। एंगल वन इज इक्वल टू एंगल थ्री, कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स, ये 90 है तो ये भी 90। अगर ये 90 है, 1 प्लस 2 लीनियर पेयर, 2 भी 90। सो दिस इंप्लाइज MD इज परपेंडिकुलर टू AC। ये भी हो गया। नेक्स्ट CM, थर्ड पार्ट में आपने क्या प्रूव करना है? CM, तो CM को ज्वाइन करना पड़ेगा। CM लिखा है, सीधा CM को डार्क लाइन से ज्वाइन कर देंगे। CM इज इक्वल टू MA इज इक्वल टू हाफ ऑफ AB। तो उस चीज को प्रूव करने के लिए वी विल टेक दीज टू ट्राइंगल्स। एंगल वन इज इक्वल टू एंगल टू इज 90 डिग्री, ये कॉमन। AD इज इक्वल टू CD, proved above. Therefore, the triangles are congruent. This implies AM is equal to CM, CP, CP. अब जो AM है, that is half of AB. This implies CM is also half of AB. This is an important question. So write down given. ABC is the triangle given to prove. Book में से लिख लेना as it is. Proof करेंगे सीधा. Leave the space for given and to prove. Proof. In triangle ABC, M is midpoint of AB and MD is parallel to BC. Therefore, by converse of midpoint theorem, D is midpoint of AC. We have proved the first part. Now, MD is parallel to BC. And AC is transversal. Ye dekh lo, transversal likha hai. Angle 1 is equal to angle C. मैंने नहीं हटा दिया 3, पूरा ले लो C, चाहे 3 ले लो आपकी मर्जी है, 3 लोगे तो 3 लिखना पड़ेगा। Angle 1 is equal to angle C, corresponding angle. Now, angle C is 90 degree.
given this implies angle 1 is also 90 degree. Also, angle 1 plus angle 2 is 180 degree. Linear pair. Angle 1 agar 90 hai. तो 2 भी कितना हो गया 9. ठीक है. दिस इंप्लाइज एंगल 1 इज इक्वल टू एंगल 2 90 डिग्री. दिस इंप्लाइज MD इज परपेंडिकुलर टू AC. ये वाला पोर्शन रब कर दूं बेटा. आई होप द क्वेश्चन इज क्लियर. अब थर्ड पार्ट के लिए इन ट्राइंगल ए एम डी एंड ट्राइंगल सी एम डी एम डी इज इक्वल टू एम डी कॉमन एंगल 1 इज इक्वल टू एंगल 2 ईच 90 degree. AD is equal to CD because D is midpoint of proved above नहीं. D is midpoint of AC. नहीं तो वहां पे लिखना पड़ेगा. AD is proved above भी हो सकता है. नंबर नहीं कटते उसके. ठीक है. Therefore, बेटा क्वेश्चन जब आप लोग करते हो ना वहां से पता चल जाता है कि बच्चे को क्वेश्चन आता है. सारा कंसेप्ट उसको क्लियर है. जब सारे मैथ स्टेप्स तुमने सही किए हैं एक आधा रह भी जाता है उसके नंबर ऐसे नहीं काट देंगे हम. लेकिन जब तुमने जुलूस निकाला होता है क्वेश्चन का फिर नंबर नहीं मिलते. कहीं से भी कुछ भी शुरू कर देते हो. कोई भी ट्राइंगल ले लेते हो. कोई भी रूल लगा देते हो. वो हो ना हो रहा हो या ना बस दिस इज इक्वल टू दिस ऑपोजिट साइड इक्वल. चाहे कॉरेस्पॉन्डेंस लग रही हो ना लग रही हो फिर थोड़ी नंबर देंगे. बिना देखे थोड़ी चेकिंग करते हैं कि हाँ चल जी कुछ तो लिखा नंबर दे दिए. बाय साइड एंगल साइड दिस इंप्लाइज ए एम इज इक्वल टू सी एम सी पी सी टी. इसके बाद इधर नाउ AM is half of AB. This implies AM is equal to CM. देखो AM जो है वो half of AB है. इसका मतलब CM भी क्या होगा half of AB. तो इकट्ठा लिख दिया AM CM के बराबर है. अगर AM half of AB है तो CM भी half of AB होगा. Hence proved. वंशिका नोटेड नंबर लिख ले जो दो चार चेक हुए हैं. वो कॉपी उसके पास नहीं है वही वाली लिस्ट पार्टिसिपेंट्स पे कर ले. हट हट हट. हाँ दिख रहा है ना. बी क्वाइट बेटा. ये जो